पक्का कभी न कभी आपके भी कानों में ऐसी आवाज जरूर आई होगी, लेकिन ये आवाज आती कहाँ से है? दरअसल इसे टिनाइटस कहते हैं। टिटनेस नहीं, टिनाइटस। जब कभी हमारे कानों में आवाज आती है तब कान आवाज को इलेक्ट्रिक सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है, जिससे ब्रेन इस आवाज को समझ सके। आवाज को इलेक्ट्रिक सिग्नल में बदलने का काम कोक्लिया करता है। इसके अंदर छोटे छोटे सेल्स होते हैं जो कि वाइब्रेट होकर आवाज को इलेक्ट्रिक सिग्नल में बदल देते हैं, और जब कभी हम तेज आवाज सुनते हैं तब ये सेल्स डैमेज हो जाती हैं और ब्रेन समझ नहीं पाता कि हम कुछ सुन रहे हैं या फिर नहीं। इस कारण से ब्रेन कुछ ऐसी आवाज निकाल देता है।